कहता हूँ खैरियत से जाऊँगा ये। अच्छा जी, तो आज का सारा दिन हम गुजारने वाले हैं कमरे के अंदर, और उसके अलावा जब आप देख सकते हैं कमरे में लाइट बिल्कुल नहीं है, तो आज का सारा दिन गुजारना हमने जी कमरे के अंदर। अच्छा जी, जो पहला काम हमने किया वो ये है कि जी पानी की बोतल अपने लिए मंगवा ली है। ठीक हो गया जी, पानी की बोतल है अपने पास है, उसके बाद तस्वीर अपने हाथों में है, तस्वीर भी पढ़ते रहेंगे साथ साथ। और इसके अलावा जो है अभी जो है वो तकरीबन शाम होने वाली है, और काफ़ी टाइम हो गया है मुझे, सुबह से मैं कमरे के अंदर ही हूँ। और इसके अलावा जो सीन ये है वो ये है कि अभी मैं इधर लेटा हुआ था, पहले मैं कभी बेड पे लेटा हुआ था, कभी मैं इधर लेटा रहा हूँ, कभी मैं इधर बैठा रहा हूँ, कभी मैं कुछ कर रहा हूँ। कमरे के अंदर गुजारना सारा दिन इंतहाई बोरियत वाला काम है, लेकिन आज हम सारा दिन कमरे के अंदर गुजारने वाले हैं। अच्छा जी गाइस, तो मैंने अपनी एनर्जी के लिए सलाजीत भी मंगवा के रखी हुई है। अभी ये है कि इसको पानी में डाल के खाऊंगा ताकि एनर्जी जो है ना वो बूस्ट अप हो, फुल एनर्जी जो है ना वो आए। वैसे एक आधी दफ़ा खाने से नहीं आती, लेकिन ये है कि इसको अगर आप अपना थोड़ा सा अगर एक दिन छोड़ के एक दिन भी खा लें, थोड़ा सा लेके पानी में मिक्स कर लें इसको, तो और इसको खा लें, तो आपके अंदर एक अच्छी एनर्जी बूस्ट अप लेवल हो जाती है। तो इसके अलावा अब जो सीन ये है कि क्योंकि कमरे में ही सारा दिन गुजारना है, तो अभी मैं सोच रहा था कि अभी मगरिब होगी तो अभी असर होगी तो असर की नमाज़ पढ़ लेंगे, उसके बाद मगरिब भी पढ़ लेंगे, और इसके अलावा जो है फिर उसके बाद जो है ना टीवी ऑन करके थोड़ा सा टीवी भी देख लेंगे कि क्या क्या न्यूज़ चैनल देख लेंगे, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, या नेटफ्लिक्स लगा लूँगा, देख लूँगा क्या देखना है क्या नहीं। सीन ये है कि मेरे हाथों में जी तस्वीर, और मैं पढ़ रहा हूँ तस्वीर, और इसके अलावा जो है ना जी अभी कोई भी नहीं आया हुआ मेरे कमरे में, ना किसी को पता है कि मैं रूम के अंदर हूँ, और मैं यहाँ पे आज सुबह से इसी तरह ही हूँ, और आज रात तक भी इसी तरह ही गुजारने वाला हूँ कमरे के अंदर ही। मैं कमरे से बाहर बिल्कुल ही निकलने वाला। अभी ये है कि अभी तस्वीर वगैरह पढ़ रहा हूँ, और साथ साथ जो है वो उसके अलावा जो है ऐसे ही बस कभी लेट रहा हूँ, कभी जा रहा हूँ, कभी कुछ कर रहा हूँ, कभी कुछ कर रहा हूँ। करने को तो कुछ है कोई नहीं, कभी वॉक कर लेता हूँ, कभी तस्वीर पढ़ रहा हूँ, कभी टिकटॉक देख लेता हूँ, बस इसी तरह टाइम पास हो रहा है। बाकी ये है कि अभी तस्वीर पूरी करते हैं, क्योंकि मगरिब से पहले पहले तस्वीर पूरी करनी है, तो तस्वीर पढ़ लेते हैं। और तस्वीर में जो है मैं अस्तगफिरुल्लाह की तस्वीर पढ़ रहा हूँ, तो आप लोग भी रोज़ाना जो है ना 21 मरतबा लाजमी अस्तगफिरुल्लाह की तस्वीर पढ़ा करें। सीन ये कि नमाज़ वगैरह मैंने पढ़ ली है, और उसके बाद जो है अब सीन ये है कि अभी मैं यहाँ पर बैठा हूँ, अभी मैं टीवी ऑन करने लगा हूँ, तो थोड़ी सी न्यूज़ वगैरह देख लेंगे। साथ उसके जो है अभी अली गया हुआ खाना लेने के लिए है, तो मेरा खाना भी आ जाएगा, तो फिर उसके बाद जो है मैं खाना भी खा लूँगा। तो देखते हैं कि वो क्या लेके आता है और क्या इजीली उसे जल्दी मिल जाता है, क्योंकि भूख बड़ी शदीद लग रही है। तो वो जो भी वो लेके आता है फिर देखते हैं। बाकी ये है कि प्यास बड़ी शदीद लग रही है, तो ज़रा पानी पुनी पी लेते हैं। सुबह मैंने गलती से पकोड़े खा लिए हैं, जिसकी वजह से जो है ना पेट में मेरे फुल टाइम जलन हो रही है, शदीद जलन हो रही है। लेकिन अभी अली कुछ खाने के लिए, अली को कहा कुछ लाइट से ही लेके आया, अब देखते हैं क्या लेके आता है। अच्छा जी, भूख इतनी शदीद लगी हुई थी कि मैंने खाना खा लिया फटाफट से, और खाने में जो है ना वो था जी जिंगा बर्गर, और था लपेटा बर्गर था, वो घर के पास से ही मिलता है, तो वहाँ से ले आए थे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का बड़ा करम है, शुक्र है अल्लाह पाक ने खाने को इतना अच्छा दिया। अब खाना खा लिया, अब ये है कि थोड़ा सा मैं ज़्यादा फुल हो गया हूँ, और भूख बड़ी जल्दी लगी थी, लेकिन फुल बहुत जल्दी हो गया हूँ। तो बाकी अब जो सीन है वो ये है कि अभी जो है ना ये जो सारा मैस क्रिएट हुआ हुआ है इसको हम ठीक कर लेते हैं थोड़ा सा। उसके बाद जो है ना मेरी एक वैसे गरम जो है ना वो पड़ी हुई है इधर ड्यू, वो पी लेते हैं। ठंडी ये बिल्कुल भी नहीं है, गर्म है तो मतलब नॉर्मल है, तो इसको थोड़ी सी पी लेता हूँ। बोतल लाली लाना भूल गया, तो अभी ये है कि इसको पी लेता हूँ, फिर उसके बाद जो है ना फिर उसके बाद देखता हूँ क्या करना है। अच्छा जी, गर्म है लेकिन बस बिल्कुल गर्म है, ज़रा मज़ा नहीं आ रहा।
बोतलें ठंडी अच्छी लगती हैं, नॉर्मल बिल्कुल नहीं अच्छी। अच्छा गाइस, मुझे आप लोग सजेशन दें कि मुझे क्या करना चाहिए। मैं सोच रहा हूँ पाकिस्तान से बाहर चल जाऊँ, कि कुछ पाकिस्तान से बाहर जाके कर लिया जाए, क्योंकि पाकिस्तान में रह के तो कुछ हो नहीं पा रहा। क्योंकि बात सीधी है कि वालिद साहब को मेरी समझ नहीं आती, मुझे उनकी समझ नहीं आती, तो इसलिए बेहतर ये है कि बंदा जो है ना किनारा कशी कर लिया जाए। तो और सारा दिन कमरे में रहने की वजह भी यही थी। तो बहरहाल अब मैं ये चाह रहा हूँ कि आप लोग मुझे बताएं कि क्या करना चाहिए। वैसे मेरा माइंड तो यानी कि माइंड क्या, बल्कि मेरा तो इंतज़ाम हो रहा है बाहर जाने का। तो कोशिश पूरी कर रहा हूँ कि कहीं ना कहीं से कुछ वीज़ा, वर्क वीज़ा मिल जाए, कुछ मिल जाए। तो बाकी देखते हैं कि अभी क्या सीन बनता है, क्योंकि मेरा माइंड है मिडल ईस्ट किसी कंट्री में जाने को। यूरोप वगैरह साइड पे तो महंगाई बहुत है और बहुत सारे वो लोग कहते हैं कि खर्चे बहुत हो जाते हैं, बचता कुछ नहीं है। तो मिडल ईस्ट में ये है कि कुछ ना कुछ बच ज़रूर जाता है आपको। खर्चे तो वहाँ पे भी बहुत हैं, महंगाई हर जगह ही है, लेकिन यूरोप वाली साइड पे जो है ना बहुत ज़्यादा ही महंगाई है। बाकी जो है अभी तो कुछ समझ नहीं आ रहा कि जाना है, क्योंकि ये बात तो कन्फर्म है कि जाना है बाहर। तो जाना किधर है ये समझ नहीं आ रही, क्योंकि कुछ वीज़ा वीज़ा का भी आपको पता है आजकल प्रॉब्लम है, वो देते नहीं है। पाकिस्तानी वैसे ही हर जगह बदनाम है अपनी हरकतों की वजह से, कि जो बेचारे मेरी तरह सही पाकिस्तानी है वो रुल जाते हैं और उनको बेचारों को वीज़ा मिलता है कोई नहीं। पाकिस्तानियों ने कभी बाज नहीं आना। पाकिस्तानी कौम ऐसी कौम है कि सुधरना चाहती ही नहीं है। खैर बहरहाल अब तो जो सीन है वो ये है कि अब देखते हैं क्या करना चाहिए। बाकी सारा दिन गुजारने के बाद है अली को भी बुला लिया था अपने पास, तो अली मेरे पास है अभी। तो इसके अलावा भी देखते हैं कि क्या आगे का क्या करना है क्या नहीं। तो अच्छा जी, सारा दिन गुजारने के बाद कमरे में मेरी तबीयत हो रही है ख़राब, क्योंकि सारा दिन एक कमरे में बंदा नहीं गुजार सकता, वो भी ऐसे अंधेरी लाइट में। बाकी ये अली को मैंने अपने पास बुलाया है और मैंने अली अपने पास बुलाया और अली को कहा था इधर आके मेरे पास बैठो। बाकी सीन ये है कि अभी जो है हम लोग देख रहे हैं कि क्या करना है। तो रात काफ़ी होगी तो सोएंगे, तो फिर उसके बाद सुबह मिलते हैं आपको अगले ब्लॉग में। तो आज का दिन जो है वो आपने देख लिया ऐसे ही, कल देखते हैं कुछ इंटरेस्टिंग करके आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।